स्वागत है मेरे का वीडियो में। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप HPOP यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखें। चलिए शुरू करते हैं। तो HPOP लगाने के लिए आपको एक बटन दिखेगा सेंटर एंड अप साइड में क्यूब प्लस वाला। क्लिक करने के बाद कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट्स में जाना है। तो यहाँ पे HPOP दिखेगा एकदम फर्स्ट नंबर पे। तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे HPOP दिख जाएगा ऑब्जेक्ट्स में। तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टीज में जाना है। इसके प्रॉपर्टीज में जाने के बाद HPOP नीचे दिख रहा होगा, तो इसको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसे दिखेगा। तो सबसे पहले आपको नीचे 3 बटन्स दिख रहे होंगे, ऑटोमेटिक, डायनेमिक एंड बेक। आपको डायनेमिक सिलेक्ट करना है। डायनेमिक सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे मॉडल एंड मटेरियल दिख रहा होगा इसके ऊपर। तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसे इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले आपको मॉडल को ऐड कर लेना है जहाँ पे मॉडल लिखा हुआ है। तो मॉडल के बाजू में जो सर्च बटन है राइट साइड में, तो सर्च बटन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो आपको नंबर 1 ऑप्शन में क्लिक करना है, फ्रॉम प्रोजेक्ट्स। तो इस पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप कुछ ऐसे इंटरफेस में आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको जाना है फाइल्स, फिर जाना है आपके जो भी मॉडल्स लगाना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपको ग्रास लगाना है, तो ग्रास लगाने के लिए आपको वो ऑब्जेक्ट डाउनलोड करना पड़ता है। जो आप स्टोर या मार्केट प्लेस जो भी बोलते हैं उससे कर सकते हैं। तो मैंने पहले से एक ट्री डाउनलोड कर गए। तो मैं चाहता हूँ मार्केट प्लेस में इट्स मैजिक मॉडल्स रियलिस्टिक पाम ट्री। इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको इस ऑब्जेक्ट के वर्टिसेस दिख जाएंगे, यानी बॉर्डर्स। तो इसको क्लिक करना है। अगर आपका कोई मॉडल है उसका वर्टेक्स होगा। तो वर्टेक्स कुछ ऐसा दिखता है ब्लू कलर के क्यूब में। इसको क्लिक करना है। उसके बाद डन कर देना है। तो यहाँ पे एक जायंट जैसे लिखा हुआ है, तो ये मेरा ऑब्जेक्ट का नेम है। तो अभी सिलेक्ट करते हैं इसके टेक्सचर को। तो इसके बाद मटेरियल लगाना है, मटेरियल यानी टेक्सचर। मटेरियल में जो सर्च बार दिख रहा है इसको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको फ्रॉम प्रोजेक्ट्स करना है। तो आपका कुछ ऐसे इंटरफेस आएगा। तो अभी फिर से वही पे जाना है जहाँ आपने वर्टेक्स सिलेक्ट किया था। फॉर एग्जांपल मैं फाइल्स में जाता हूँ, फिर से मार्केट प्लेस, फिर से मैजिक मॉडल्स रियलिस्टिक पाम ट्री। इस पर क्लिक किया तो देखिए इसका टेक्सचर। ये एक मैट के फॉर्मेट में है। तो ये आपका टेक्सचर है। तो आपका कुछ ऐसे दिखेगा येलो कलर के बॉल में। इसको क्लिक करना है जैसे आपने वर्टेक्स को किया था। उसके बाद डन पे क्लिक कर देना है। तो देखिए मेरा ऐड हो चुका है जायंट फन। अभी इन सबको साइड में ही करना है। प्रॉपर्टीज को क्लोज करने के बाद आपको सिलेक्ट कर लेना है HPOP में, अगर आपका पहले से सिलेक्टेड नहीं है। उसके बाद सिलेक्ट करने के बाद आपको ऊपर प्लस एंड माइनस का एक ऑप्शन आ गए होंगे और एक सेटिंग्स का ऑप्शन आया होगा। तो सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप खुद से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे शेप में अगर ऑब्जेक्ट्स को स्प्रेड करना है, शेप सिलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज डिफॉल्ट में रहने दीजिए। तो मैं डिफॉल्ट में रहने देता हूँ। आप चाहे तो यहाँ से सेटिंग्स कर सकते हैं। आप चाहो तो यहाँ पे सेटिंग्स कर सकते हैं। तो चलिए ऑब्जेक्ट्स लगाते हैं। तो ऑब्जेक्ट को स्प्रेड करने के लिए आपको प्लस बटन में क्लिक कर देना है। प्लस बटन में क्लिक करने के बाद अभी आप जहाँ पे भी अपना कोई भी ऑब्जेक्ट स्प्रेड करना चाहते हो वहाँ पे क्लिक कीजिए। फॉर एग्जांपल मैं देखिए यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, तो यहाँ पे रैंडमली स्प्रेड हो रहे हैं। तो मेरा क्वांटिटी कुछ ज़्यादा रखा है। आप चाहे तो बढ़ा सकते हैं या फिर कमा सकते हैं। तो आपका कुछ ऐसे वर्क करेगा। तो इसको स्टॉप करने के लिए आपको ये वाला बटन दिख होगा, क्रॉस एंड फिंगर वाला।
तो इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपको कुछ ऐसे दिखेगा। चलो गेम स्टार्ट करके देख लेते हैं। तो देखेगा आपको कुछ ऐसे दिखेगा। ये आपका पैम ट्री, आप कोई भी ऑब्जेक्ट्स को ऐसे स्प्रेड कर सकते हैं। आप भी ऐसे ही अपने ग्रासेस या टर्न को अपना शेप दे सकते हैं, अपना डिजाइन्स बना सकते हैं खुद के। जैसे कि फॉर एग्जांपल ग्रास एक सबसे सिंपल एग्जांपल है। तो ग्रासेस आपने देखा होगा कोई भी गेम है जैसे पबजी या फिर फ्री फायर। तो इन गेम्स में ग्रासेस देखे होंगे तो वो भी कुछ ऐसे ही लगे होते हैं। सो आप भी कुछ ऐसे ही बना सकते हैं। आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अगर आपने माउंटेन्स बनाया है तो उसमें भी परफेक्ट हाइट में ही लगेगा ये सब ऑब्जेक्ट्स। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए फॉर मोर वीडियोस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड लव यू गाइस।